एक बार फिर आपको कहेंगे खुशामदीद। ब्रेक पे जाने से पहले हमने आपको बताया कि कराची में जब अर्बन फ्लड आया तो किस तरीके से एक नौजवानों के ग्रुप बाहर निकला और उन्होंने लोगों की मदद की। तो टीम ऑफ रोडर्स पाकिस्तान शुएब नूर हमारे साथ मौजूद हैं। शुएब, आई होप कि अब आपको आवाज़ आ रही होगी। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आई एम जस्ट गोइंग थ्रू द फुटेजेस एज वेल। तो बेसिकली एक सयाहत के लिए आप लोगों ने एक ग्रुप बनाया, लेकिन फिर जब आपने देखा कि कराची में ये सब हो रहा है तो आप लोग बाहर निकला लोगों की मदद के लिए। जरा विटनेस जो आपने किया थोड़ा बहुत बताइए कि क्या उस रात क्या कुछ हो रहा था। जी बिल्कुल ऐसा है कि आपको पता है जिस तरह इस मुल्क पे और कराची शहर में कभी भी कोई वक्त आता है तो कराची की आवाम जो है वो सबसे पहले मौजूद होती है पेश उसकी खिदमत के लिए। तो हमारा जो टीम ऑफ रोडर्स पाकिस्तान जो है ये बेसिकली एडवेंचर क्लब है, जो कि हम हर दफ़ा अगर कोई ऐसा बुरा वक्त आता है तो हमारी ऑफ रोड कम्युनिटी जो है ये लोगों की खिदमत के लिए जो है वो रोडों पे आ जाती है, क्योंकि हमारे पास 4x4 व्हीकल्स है, बड़ी व्हीकल्स गाड़ियां हैं, तो वो ऐसी जगहों के लिए बड़ी बेहतरीन रहती है। तो उसमें ये है कि जो हमारी आवाम या जो लोग घरों में महसूर हो गए थे, फंस गए थे और जो रोडों पे फंस गए थे, तो हमारी टीम जो है वो हमारे मेंबरान जो है वो पूरे कराची में, चाहे डिफेंस हो, मलीर, कोरंगी, नॉर्थ नाज़ाबाद, हर जगह हमारे मेंबर्स हैं। तो हमने एक तैयार किया कि इस तरह के जितने भी लोग जो इसमें फंसे हुए हम उनकी मदद करेंगे। तो उसमें मैं एक दो किस्से बताऊं कि डीएचए में एक साहब का फोन आया, वो कोई 80 साल के अंकल थे और वो अकेले घर में फंस गए थे और घुटनों घुटनों सोफो तक पानी था। तो हमने जाके उन्हें रेस्क्यू किया और उन्हें एक सेफ प्लेस पे हमने छोड़ा। इसी तरह रात 1 बजे फोन आया एक फैमिली का कि जी सुबह से लाइट नहीं है, पानी के टैंक में पानी आ चुका है और घर में बच्चे हैं, तो आप हमें काइंडली किसी सेफ जगह पे लोकेट कर दें। तो हमने वहां से उन्हें रेस्क्यू किया और एक सेफ लोकेशन पे उनको जो है वो हमने लोकेट किया। इसी तरह शारा फैसल पे आपने देखा था एयरपोर्ट और मुख्तलिफ जगहों पे जो गाड़ियां फंसी हुई थी और नॉर्थ नाज़ाबाद और इस तरह, तो हमारी टीम जो है वो पूरे कराची में मौजूद थी और वो जो है वो हमारे मेंबरान जो है वो लोगों की खिदमत और सोशल वर्क कर रहे थे। ये अच्छा शुएब, खिदमत और सोशल वर्क आप करते रहते हैं जैसे कि आपने जिक्र भी किया, लेकिन लोगों को चैलेंजेस का सामना था, मुश्किलात का सामना था, आपको लोग पता है ये परेशान सोशल थे, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम अल्लाह ताला जिसको तौफीक देता है वो ये काम करता है सारे। जिसको तौफीक देता है वही ये काम सर अंजाम देता है। लेकिन शुएब ये भी फैसल बताइएगा, चैलेंजेस तो लोगों को भी थे, यकीनी तौर पे आपको भी चैलेंजेस होते होंगे, वो क्या होते हैं? तो इस तरह के कई ऐसे मकामात थे जहाँ पे लोगों की कॉल्स आई, इवन के कल भी कॉल्स आ रही थी हमारे पास और हमारी टीम जो है वहाँ पे मौजूद थी और लोगों की मदद कर रही थी। उनकी गाड़ियाँ जो फंस गई थी पानी में रिकवर करवानी थी, वो हमारी टीम ने, हमारे मेम्बरान ने जो है वो उसको भरपूर उसमें पार्टिसिपेट किया और अपना सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई और लोगों की जितनी हम कराची के अवाम की खिदमत कर सकते थे, मदद कर सकते थे, हमने की। शुएब, थैंक यू सो मच। एक तो ये कि खुदा करे हमारे शहर पे ऐसी ना आए कि एक ऑफ रोड क्लब को जो है वो एक रेस्क्यू क्लब में कन्वर्ट करना पड़े, लेकिन अगर हुआ है तो इस पर आप लोग पेश रहे, आपका तहे दिल से शुक्रिया फॉर दैट। चलें, मौसम के हवाले से तो मजीद बात करते ही रहेंगे। अभी ज़रा कुछ इंटरनेशनल अफेयर्स की बात हो जाए तो पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान